फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। मैं काफ़ी दिनों बाद ये वीडियो बना रहा हूँ और मैंने जो खुद को 30 वीडियो का चैलेंज दिया था वो भी पूरा नहीं किया, तो उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ आप सभी से। और आगे खुद को मैं इससे भी बड़ा चैलेंज देके आप सभी को पूरा करके दिखाएंगे और इस चैनल पे अच्छी वीडियो ला के दिखाएँगे। थोड़ा सा अभी मैं बिज़ी हूँ किसी और काम में, तो वो काम पूरा हो जाएगा तो उसको भी आप सभी के साथ शेयर करेंगे कि मैं क्या करना चाह रहा था और मैंने वो किया इतने टाइम में। तो खैर जो भी हो, आज के इस वीडियो के बारे में हम बात करते हैं और ये वीडियो का जो टॉपिक है वो है आप विंड नॉइज़ कैसे कम कर सकते हो। आप अगर मोटो ब्लॉगिंग करते हो तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है विंड नॉइज़ का, तो उसे कैसे कम कर सकते हैं और ख़ासकर SJ कैमरा यूज़र के लिए। तो फ्रेंड्स, बीती रात मैं आ रहा था जिम से वापस और मैंने कुछ क्लिप रिकॉर्ड किया, तो उसमें मैंने देखा कि बहुत ही कम विंड नॉइज़ कैप्चर हुआ। तो पहले आप वो क्लिप देखिए, उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगा कि हेलमेट में कहाँ पर माइक लगाने से विंड नॉइज़ काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप देख सकते हो कि मैं अभी रात में ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो इसका रीज़न ये है कि बहुत ही ज़्यादा मैं काम में बिजी था। तो आज का इस वीडियो का जो तो फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि विंड नॉइज़ कितना कैप्चर हो रहा है, क्योंकि मैंने अपने हेलमेट का जो माइक है उससे एक बहुत ही मतलब यूनिक तरीके से एक अलग ही जगह पे सेट किया है, तो जिस वजह से ये मेरा विंड नॉइज़ का प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। और मैं अभी हूँ 45 के स्पीड में। अभी रास्ता थोड़ा खाली होगा तो मैं और स्पीड चलाऊंगा और देखूंगा कि विंड नॉइज़ कितना कैप्चर होता है। उसके बाद एक बार वाइजर ओपन करके भी बूम बूम बूम, मेरी बाइक की स्पीड चलती है भाई। और यार, मैं 30 वीडियो चैलेंज को पूरा नहीं कर सका, उसके लिए क्षमा चाहूँगा। और आगे कभी होगा तो मैं 1 साल का खुद को चैलेंज देके पूरा करके आप सभी को दिखाऊंगा। तो मैं अभी हूँ 60 के स्पीड में। वैसे मेरी बाइक 75 तक ही जाती है, लेकिन हो चुकी है अभी रात, तो मैं अभी उतना तो नहीं जाऊँगा। अभी 60 बहुत है। और मेरा तो ऐसे 30 में ही विंड नॉइज़ कैप्चर कर रहा था बहुत ज़्यादा, आप पिछले वीडियो में देख सकते हो। लेकिन मैंने जो अभी माइक का सेटअप एक अलग ही जगह पे लगा किया, जिस वजह से विंड नॉइज़ बहुत ही ज़्यादा कम हो चुका है। तो फ्रेंड्स, मैं अभी तो घर जा रहा था और ये भूल के कि पापा मुझे कुछ सामान लेने के लिए बोले थे, तो अभी वापस जा रहे हैं अपना ये जो मार्केट है सुनखिया मोड़, वहीं पे, और कुछ सामान है वो लेंगे। उसके बाद फिर अपना घर जाएंगे। तो ये मतलब मैं 2 किलोमीटर, मतलब 1 किलोमीटर आ गया, 1 किलोमीटर अभी जा रहा हूँ, 2 किलोमीटर हो गया जा रहा, मुझे बाइक चलाना पड़ रहा है। और ये ब्रेकर देख सकते हो इधर कितना है। तो अपना जो सामान है वो ये है, ये मिठाई पापा का फेवरेट। तो अभी तो 7 पीस है और ये ले लेंगे। और इधर है पनीर, केक, पेस्ट्री।
और है इधर आइसक्रीम बहुत सारा। विजय रांची के लिए बस सुबह मैनेज कर दी थी। तो ले लिए अपना मिठाई, यही था। अभी रात में पापा खाते हैं। मेरा डिक्की फुल हो गया है। ब्राउन ब्रेड खाने का ही सामान बस है इसमें। तो अभी जाएंगे घर, पियेंगे पानी अच्छे से। बहुत जोर से प्यास लगा यार, बाहर क्या पीना, जब घर नज़दीक है तो बाहर क्या पीना। और उसके बाद फिर वीडियो को एंड करेंगे। गांधी चौक 6 किलोमीटर, कटोरिया 37 किलोमीटर, देवघर 34 किलोमीटर, रांची 318 किलोमीटर, कोलकाता 395 किलोमीटर, दुमका 98 किलोमीटर, हल्दिया 49 किलोमीटर, और 14 किलोमीटर क्या था पता नहीं। तो ये बोर्ड लगा है यहाँ पर, इधर ही हाल फिलहाल। तो फ्रेंड्स अभी जैसा कि आप देखे, अभी मेरा विंड नॉइज़ काफ़ी हद तक कम हो चुका है। तो मैं भी दिखाता हूँ माइक कहाँ पर है। तो अपना माइक जो है यहाँ पर लगाए हैं हेलमेट में, और इधर से वायर लाके सारा यहाँ पर रखें, और जब भी रिकॉर्डिंग करते हैं तो यहाँ से निकाल के इधर कनेक्ट करते हैं। और पहले जो था, पहले मेरा माइक यहाँ पर रहता था, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा विंड नॉइज़ कैप्चर होता था। लेकिन जब से मैंने यहाँ पे लगाया तो उसके बाद फिर विंड नॉइज़ कम हो गया।